उत्तराखंड में गर्मी से परेशान लोगों को 30 अप्रैल के बाद राहत मिलने वाली है। मौसम विभाग ने बताया कि 5 मई तक मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। साथ ही मंगलवार से मौसम सामान्य बना रहेगा। हल्की बारिश होने की भी संभावना है। इसके साथ ही केदारनाथ यात्रा को लेकर भी मौसम वैज्ञानिक सतर्क हो गए हैं। मौसम पर नजर रखने के लिए प्रयास शुरू कर दिए गए हैं। केदारनाथ यात्रा के इंतजाम पक्के कर दिए गए हैं। मौसम विभाग लगातार नजर बनाए हुए है। गर्मी की परेशानी उत्तराखंड के लोगों को परेशान कर रही है। 30 तारीख तक जो है इसी तरह का टेम्परेचर बढ़ते रहेंगे और 30 तारीख के बाद से फिर राहत मिलेगी और 4-5 तारीख तक जो है टेम्परेचर जो है नॉर्मल के आसपास पहुँच जाएंगे। हम लोगों के द्वारा जो है वो जो स्क्रीन है वो लगेगी और उसमें जो है जो भी फोरकास्ट होगी वो हम डायरेक्ट यहाँ से उसको भेज सकते हैं और डिफरेंट स्टेशन पे जहाँ जहाँ पर वो लगेगी वहाँ लोग उसको देख सकते हैं और उसके हिसाब से आगे की कार्रवाई कर सकते हैं।